Awesomely blossomy people out there, welcome back to my channel. My name is Nirupama and I hope you all are doing great. Well, the other day I was going through my documents and I found this. What is this? So this is a pre-flight crew briefing checklist. Now what is a pre-flight crew briefing? Before every flight, the entire set of crew sit together and discuss about the flight they are going to operate on that particular day. It is mandatory to conduct a briefing every day, as every day you will be flying with a new set of crew or flying to a new destination. Now, if you want to know what all we discuss in the crew briefing, keep on watching. Generally, the reporting time for cabin crew is 2 hours prior to the departure time. Now, it is always a smart thing to come 10 to 15 minutes prior so that you can sign in for the flight, also get done with your BA test. Now, what is a BA test? BA test is a breath analyzing test which is conducted to check whether you are under influence of alcohol or no. So, once you clear that, then you report in the briefing room, okay, for your briefing, pre-flight briefing. Once everybody is in the briefing room, the briefing will start. Alright, and briefing will start at the reporting time itself. So if somebody is late, that person will be questioned and that person will be answerable that why he or she is late for the reporting. Now, the briefing is conducted by the senior most cabin crew. The briefing starts with the introduction. Let's say if I'm the head purser, I'll give my introduction, I say my name and the number of flying years, like my experience, and then so on, I'll request the other crew members to introduce themselves with their name and of course the experience. Experience is important to tell because then the work position will be given accordingly. जो senior most होगा उसको zone in charge दिया जाएगा. इस हिसाब से जो work position होती है, so उसको allot करने में काफी काम करता है. So of course you will tell about your experience. So once the introduction is done, okay, let me check. Once the introduction is done, then you discuss about the flight details. So where you talk about the flight number, how many sectors you are going to operate. Is it only one sector, two sector, three sector, four sector? Now sector means like Delhi, Mumbai is one sector. Mumbai, Ahmedabad, two sectors. So how many sectors you are going to operate? Is it a turnaround flight? Like you will be coming, you will be going and coming back to your home station, or is it a layover flight, which means that you will be staying in some different city? So you discuss about that. You discuss about the timing of each sector. You should be knowing the timing because passengers can ask you. So you should be knowing the timing. You also discuss about the captain's name, pilot name. Okay, pilots who are going to fly, the first officer and captain. So there is a probability that, you know, the same set of pilots are going to operate all the sectors which you are operating, or there is a probability there will be change of pilots. So you should know the name of each pilot whosoever is operating, like for each sector. So you should be aware of that. So that is about your flight. Okay, now you also discuss about the special handlings. So here we are talking about the guest. For example, a guest who requires wheelchair, all right, or a person with a medical condition. Mass, meet and assist, some VIP, CIP. So you discuss about all the special handlings if we have on board. UNM, which is, you know, a minor, unaccompanied minor. All right, kabhi kabha bachche bhi travel karte hai akele. कभी कभार बच्चे भी ट्रैवल करते हैं अकेले, सो उन्हें हम अनअकम्पनीड माइनर कहते हैं और उनकी पूरी सेफ्टी का ध्यान रखा जाता है. तो अगर ऐसी कोई स्पेशल हैंडलिंग है, वी डिस्कस अबाउट दैट यू नो इन द ब्रीफिंग, क्योंकि उसके बारे में जो भी एबिक होगा या ड्यूटी मैनेजर होगा वो इन्फॉर्म करता है सीनियर कैबिन क्रू को, एंड इट्स देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू इन्फॉर्म द एंटायर सेट ऑफ क्रू अगेन बिकॉज दे आर गोइंग टू ऑपरेट द सेम फ्लाइट, सो दे शुड बी अवेयर ऑफ इट. राइट, नाउ आफ्टर दैट वर्बली द सीनियर कैबिन क्रू विल क्रॉस चेक यू नो विद अदर क्रू मेंबर्स की बीए टेस्ट हो गया है सबका, सबने बीए कर लिया है. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज बहुत बार क्या होता है, आप शायद भूल जाओ, आप लेट हो गए हो, तो आप भागते भागते सीधे ब्रीफिंग रूम में आ गए हो एंड यू थॉट कि ओके बेबी बाद में मैं बीए कर लूँगा, ठीक है बीए टेस्ट दे दूंगा. बट ऐसा हो कि आप बिल्कुल भूल जाओ एंड देन आप फ्लाइट के लिए चले जाओ एंड देन एंड मोमेंट में याद आएगी आपने फ्लाइट ऑपरेट कर ली, ओ माई गॉड दैट्स लाइक अ नाइटमेयर कम ट्रू. सो यू नो यू डोंट वॉन्ट दैट टू हैपन. सो इट इज़ वेरी, इसके भी बहुत कॉम्प्लिकेशन है, उसके बारे में कभी और मैं वीडियो बनाऊंगी या बात करूंगी. बट फॉर नाउ इट इज इंपॉर्टेंट फॉर यू टू नो दैट बी ए टेस्ट बहुत ज्यादा जरूरी है. नाउ इट इज नॉट मैंडेटरी फॉर ऑल द एयरलाइंस अक्रॉस द ग्लोब, सब कंट्री का अपना अपना होता है. मगर अगर आप इंडियन कैरियर के साथ फ्लाई कर रहे हो, ठीक है, तो DGCA जो रूल्स बनाती है तो उनके अनुसार हर फ्लाइट से पहले आपका बी ए टेस्ट होना चाहिए.
और अगर आपने बीए टेस्ट नहीं दिया, अगर आप भूल गए, तो आपको बीए पॉजिटिव माना जाएगा, विच मीन्स कि इमेजिन जो आपने रास्ते में देखा होगा कोई गाड़ी चलाता है और वहाँ पे यू नो वो टेस्ट करते रहते हैं, दैट इज ऑल्सो अ बीए टेस्ट, राइट, कि चेक करने के लिए कि आप ड्रिंक एंड ड्राइव वाला तो मामला है नहीं, तो अगर आप पकड़े जाते तो कितना मुश्किल होता है. तो सेम कुछ ऐसा हिसाब है कि अगर आप पकड़े जाते हो या फिर आप करना भूल गए तो उसको माना जाएगा कि आपका पॉजिटिव आ गया, ठीक है. सो देन यू विल बी टर्मिनेटेड या फिर आपको ग्राउंड कर दिया जाएगा या फिर आपको यू नो अगर सेकेंड टाइम भी बीए टेस्ट आया तो फिर तब टर्मिनेट कर देंगे, ग्राउंडिंग 3 महीने के लिए. सो इट डिपेंड्स, एयरलाइन की, हर एयरलाइन की अलग अलग पॉलिसी होती है, ठीक है. सो ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है, तो मेक श्योर यू डोंट फॉरगेट टू डू योर बीए, एंड दैट इज द रीजन वाई इट इज़ पार्ट ऑफ द ब्रीफिंग एज वेल, कि आप एक बार क्रॉस चेक कर लो कि यू नो इंसान से गलती होती है तो किसी ने गलती तो नहीं कर दी है. और जैसे कोई बोले ओ आई हैव फॉरगॉट टू डू माई बीए, सो इमीडिएटली यू कैन टेल द पर्सन प्लीज गो एंड गेट योर बीए डन एंड देन कम बैक. सो इस तरीके से ये भी पूछा जाता है. नाउ यू क्रॉस चेक द वैलिड डॉक्यूमेंट्स विच इज योर कॉम्पिटेंसी कार्ड और सेप कार्ड. सेप इज बेसिकली सेफ्टी एंड क्या है, सेफ्टी एंड एमरजेंसी प्रोसीजर, सो उसका एक कार्ड होता है. तो बेसिकली सेप कार्ड कॉम्पिटेंसी कार्ड इज द सेम थिंग ओनली, अलग अलग नाम है इसके. तो उसमें बेसिकली आपकी एंट्रीज होते हैं कि आपकी फायर ड्रिल कब हुई थी, आप में आपके रिकरेंट हो गए हैं कि नहीं हो गए. हर साल बेसिकली आपको एग्जाम देना पड़ता है, तो इट्स लाइक अ लाइसेंस, कब तक वैलिडिटी है हर किसी चीज़ की. तो अगर आप फ्लाई कर रहे हो तो आपका जो लाइसेंस है वो वैलिड होना चाहिए, तो इट्स लाइक योर लाइसेंस. तो वो क्रॉस चेक करते हैं कि यू आर कैरिंग दैट और नो. पासपोर्ट, आर यू कैरिंग द पासपोर्ट, वेरी इंपॉर्टेंट. सो दैट इज ओनली necessary when you're operating the international flight, तभी वो इसको इतना पूछते हैं, otherwise domestic flight के लिए इतना नहीं होता है. but if your airline is like domestic international airline, so then उस time पे it is a smart thing for you to always carry your passport at all given point of time, because they can send you for an international flight also. end moment में कुछ crew का कुछ कम ज़्यादा हो रहा है, so they can send you for that. and if you say I don't have my passport, then it is not acceptable. it should be in your, एक pouch बनाइए उसके अंदर रखिए and keep it in your bag. so that is very important. your AP, which is your airport entry pass. क्या उसके बिना आपको entry नहीं मिलेगी इंडिया में किसी भी airport में, अगर आप Indian crew है, right? so वो चीज़ होनी चाहिए, तो आपको मिलेगी नहीं. उसके बाद आता है आपका आई कार्ड, कंपनी का जो आई डी कार्ड होता है वो आपके पास होना चाहिए, वो भी वैलिड होना चाहिए, ठीक है. जैसे हमारा था 3 साल के लिए वैलिडिटी थी, तो इस तरीके से आपका आई कार्ड आपके पास होना चाहिए और उसकी वैलिडिटी भी चेक की जाती है कि वो वैलिड है कि नहीं है. सो ये सब जिम्मेदारी आपकी है, बट देन द सीनियर कैबिन क्रू विल क्रॉस चेक की इच्छा सब क्रू के पास है कि नहीं है, क्योंकि एट द एंड शी और ही इज द इन चार्ज. ओके, देन देयर इज अ बुक कॉल्ड QRH विच इज क्विक रेफरेंस बुक. सो कुछ भी अगर इमरजेंसी होती है तो उससे रिलेटेड एक QRH आती है, तो आप यू कैन जस्ट टेक अ रेफरेंस कि अच्छा ये स्टेप्स फॉलो करने हैं, अगर फायर है कुछ भी है, सो यू नो यू कैन जस्ट गो थ्रू इट. सो दैट इज योर क्विक रेफरेंस बुक, वो भी आपके पास आपके बैग में होनी चाहिए. देन यू शुड हैव द एक्स्ट्रा पेयर ऑफ यूनिफॉर्म एंड अ कैजुअल क्लोथ्स. लेट्स से अगर आपका यू नो अनप्लान्ड लेओवर हो जाए, तो आप यूनिफॉर्म में तो नहीं पूरा, आप खाना नहीं खा सकते हो, सो नहीं सकते हो ना, सो यू शुड हैव एन एक्स्ट्रा पेयर ऑफ casual clothes as well. So that will also be checked in the briefing. Yes. Then after that, once they check everything, all the documents, then the work position is allotted. ठीक है, आप कहाँ कहाँ कौन सा क्रू काम करेगा. सब work position की अलग अलग duties होती हैं. So they will discuss about that you know, I'm working as L2, so what is my duty? I'm the in charge, I'm R2. जो भी work positions हैं वो दी जाएंगी, and then they'll discuss that what they are supposed to do. Now you will discuss about the sector, as in जो sector आप operate करने वाले हो. Like for us, Delhi, Bombay and दिल्ली लंदन यूज टू बी अ डेडली फ्लाइट. ओके, तो पैसेंजर्स बहुत डिमांडिंग होते थे, बहुत कंप्लेंस के चांसेस हैं, ये सब क्या क्या चैलेंजेस हो सकते हैं. लाइक अगर बागडोगरा फ्लाइट होती थी, दिल्ली बागडोगरा, तो बड़े स्वीट पैसेंजर्स है. सो लाइक यू डिस्कस अबाउट द पैसेंजर प्रोफाइल, किस टाइप के पैसेंजर्स आएंगे, कैसे डिमांड्स हो सकती हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में आप डिस्कस करेंगे इन द ब्रीफिंग. ओके, सो दैट लेट्स से इफ आई एम ऑपरेटिंग दैट सेक्टर फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम, तो मुझे नहीं पता है कि पैसेंजर प्रोफाइल कैसा है. एक बार अगर डिस्कशन हो जाता है ना, तो मेंटली प्रिपेयर कि अच्छा ऐसे पैसेंजर्स आएंगे, सो आई शुड बी एक्स्ट्रा केयरफुल, यू नो. सो दैट इज द रीजन वाई यू डिस्कस अबाउट द सेक्टर एंड द टाइप ऑफ पैसेंजर्स यू कैन फाइंड इन दैट पर्टिकुलर सेक्टर. लाइक फॉर एग्जाम्पल, हम लोग जब कैलकाटा ऑपरेट करते थे, तो हमें पता था कि यू नो इफ यू आर सर्विंग कर्ड, सो एवरीबडी विल आस्क फॉर शुगर, यू नो, बिकॉज मिस्टी दोहे टाइप कुछ बना के खाते हैं, मतलब जो भी मीठा शुगर मांगेंगे. सो वी ऑलवेज यूज टू कैरी एक्स्ट्रा यू नो सैशेज ऑफ शुगर इन आर पॉकेट. सो दैट्स हाउ वी आर प्रिपेयर, यू नो, कि दे माइट आस्क फॉर द एक्स्ट्रा सैशे. सो दीज आर वेरी स्मॉल स्मॉल थिंग्स, बट इट मेक्स अ लॉट ऑफ डिफरेंस. आपको बार बार भागना नहीं पड़ेगा, बिकॉज यू नो दैट पीपल विल माइट आस्क फॉर इट, राइट. लाइक अगर हम कभी अहमदाबाद सेक्टर फ्लाई करते थे, तो हमें पता था कि मोस्टली जो लोग हैं वो वेजिटेरियन ही खाएंगे.
यू नो, क्योंकि मोस्टली वहाँ पे लोग वेजिटेरियन है. सो इस तरीके का एक वो प्रोफाइलिंग होता है, एक स्टीरियोटाइप तो नहीं कहूँगी, बट हाँ यू नो यू मेक अ कि हाँ इस टाइप के पैसेंजर्स होंगे या कि ये डिमांड्स होंगे, तो अकॉर्डिंगली यू शुड हैव रिसोर्सेज एंड यू शुड बी मेंटली प्रिपेयर फॉर दैट. सो दैट इज द रीजन वाई यू डिस्कस अबाउट इट. यू विल डिस्कस अबाउट लाइक टॉप फाइव सिचुएशंस, लाइक कि सेफ्टी रिलेटेड, फर्स्ट एड रिलेटेड एंड सर्विस रिलेटेड. ओके, तो फर्स्ट एड रिलेटेड हो गया कि किसी को अच्छा हार्ट अटैक हो गया तो क्या करोगे, एंड अगर किसी को हेडेक है तो क्या करोगे, किसी को अगर फूड पॉइजनिंग हो गया तो क्या करोगे, सेम एज अगर क्रैश लैंडिंग होगी तो क्या करोगे, डिचिंग होगी तो क्या करोगे, फायर है तो क्या करोगे, यू नो डीकम्प्रेशन. सो ऐसे करके, और सर्विस में कोई पैसेंजर कंप्लेन है तो बेसिकली आप क्या करोगे, कैसी कैसी चीज़ें हो सकती हैं. सो व्हेन यू डिस्कस अबाउट थिंग, इट्स लाइक अ रिफ्रेशर. ओके, कि आपने रिफ्रेश कर लिया अपने माइंड को, अपने नॉलेज को, एंड यू आर प्रिपेयर्ड फॉर द फ्लाइट. बहुत बार ऐसा होता है व्हेन वी डिस्कस समथिंग ओके इन द ब्रीफिंग एंड दैट हैपन्स ऑन बोर्ड एंड वी एग्जैक्टली नो वॉट टू डू बिकॉज वी हैव जस्ट discussed all of that in the briefing. So इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि when you go for your flight, you have to go through your, देखो ऐसे बहुत लोग करते हैं, बहुत कम लोग करते हैं, but फिर भी आप थोड़ा सा go through कर लें. So it's good for you so that, you know, if somebody asks something to you, because this will be asked to the online crew, जो all crew है, जो head person है, if I am the in charge, I will be asking you these questions. And if you don't answer it properly, or if I feel that you are not prepared for the flight, like you are not answering any question, or aapka bahut mujhe aisa lag raha hai ki your knowledge is not up to date, so then I can offload you also from the flight. Agar mujhe aisa lagta hai ki ye crew prepared nahi hai flight ke liye, to main offload bhi kar sakti hu. I have the authority as in like a senior cabin crew. So you know, you don't want that to happen. Like it's a big no-no, because aapke profile pe, aapke jo record mein bhi jayega, and it is, it creates very negative image. So you don't want that. So it is a smart, always a smart thing ki aap flight se pehle 15 minute just go through it and you know, you are prepared for it. Then they will check your grooming, okay? He or she, koi bhi ho, aapki grooming dekhenge. And as a male cabin crew also in charge, I should be aware that what nail color is allowed, what lipstick shade is allowed, because you cannot have ki acha today is a male cabin crew supervisor to चलो कोई बात नहीं कुछ भी मेकअप कर लो, क्योंकि हर एयरलाइन के अलग अलग ग्रूमिंग स्टैंडर्ड्स होते हैं, यू नो, मेकअप में भी कि कलर कौन से शेड्स अलाउड है, कैसा बन अलाउड है, शूज आयर्न है कि नहीं, आयर्न बोल रहे हो, शूज पॉलिश है कि नहीं, यूनिफॉर्म आयर्न है कि नहीं, आपने स्टॉकिंग्स पहने हैं कि नहीं पहने, सेम फॉर बॉयज, क्लीन शेव, शॉर्ट हेयर, यू नो, नीट हेयर स्टाइल एंड यूनिफॉर्म, एवरीथिंग शुड बी प्रॉपर. सो मेल फीमेल दोनों का, सो यू कैन बी लाइक आई एम अ मेल पर्सन सो आई should not be knowing about this. You should be, because aap jab cabin crew in charge ki bhi jab training hoti hai to unhe ye sab cheeze sikhai jati hai. I remember when I was flying, theek hai, to ek jo senior cabin crew the, unhone mujhe bola, ek baar batana, ek crew ne mujhe bola hai ki usne kuch nail polish nahi laga rakhi thi, sirf transparency jaisi lagayi thi, kuch nahi lagayi thi, and she told me it's a French manicure and it is allowed. So I just want to ask, is it allowed? Like, no, that is not allowed. That is not allowed. Like, you need to, French manicure is like, you know, जो tip होती है, आपके nails थोड़े लंबे होते हैं, जो tip होती है, you know, white color की होती है. I'll just insert the picture over here. So this is a French manicure. मैंने कहा, she is just fooling you. ठीक है, वो आपको बेवकूफ बना रही है. ऐसा कुछ नहीं है, this is not, तो बोले, then I should say, ना, मैंने कहा, of course you should say. So, you know, because boys, they are not aware about it. So, but when you become a senior cabin crew, you should be aware about all these things, because you are at the end answerable. Agar kisi ki grooming bhi kharab hui ho, kisi management ke bande ne agar pakad liya hai, to fir then you are answerable. Ki why it is like that? Why didn't you check in the briefing? So you get 15 to 20 minutes to conduct your briefing, and ye sari cheeze discuss ki jati hai briefing mein. So I hope you like this video. I hope aapko kuch aur insights पता चली होंगी कैबिन क्रू लाइफ की, और आपको मजा आया होगा ये सब जान के. एंड इफ यू लाइक द वीडियो एंड इफ यू फाइंड दिस वीडियो इन्फॉर्मेटिव, मेक श्योर यू लाइक दिस वीडियो, मतलब प्लीज लाइक दिस वीडियो, यू नो, एंड शेयर, सब्सक्राइब, एंड या प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू आर नोटिफाइड वेन एवर आई अपलोड अ वीडियो ऑन माई चैनल. एंड या दैट्स ऑल फॉर टुडे. आई शिल सी यू इन माई नेक्स्ट वन. टेक केयर.